हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सर्दी खांसी जुकाम को मिनटों में ठीक करने वाली अदरक की गोली। इसके लिए हमें चाहिए 100 ग्राम अदरक, 150 ग्राम गुड़, 10 लौंग, 1 चम्मच अजवाइन। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले अदरक को छील लेंगे। हमने सभी अदरक को छील लिया है, तो इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे ताकि ग्राइंड करने में आसानी हो। सभी अदरक को काट लिए हैं, तो गुड़ को भी काट लेंगे। गुड़ हमारा कट गया है, तो ओखली से लौंग को कूट लेंगे और अदरक को ग्राइंड कर लेंगे। अदरक को ग्राइंड करने के लिए पानी लगेगा तो डाल लेंगे और चिकना पेस्ट बना लेंगे। अदरक को हमने चिकना पेस्ट बना लिया है इस तरह से। अदरक की गोली बनाने के लिए कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे और डाल देंगे पेस्ट को और चला लेंगे। अजवाइन को डाल लेंगे। अजवाइन में एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होने से इससे सर्दी खांसी जुकाम में राहत मिलती है। और डाल देंगे गुड़ को और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है, तो लगातार चलाते हुए पकाएंगे। पेस्ट हमारा ठीक होने लगा है, तो डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी से गले के खराश और सर्दी खांसी जुकाम में राहत मिलती है, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा और लगातार चलाते रहेंगे। पेस्ट ठीक हो गया है और कढ़ाई के तली को छोड़ने लगा है, तो गैस बंद कर लेंगे और कढ़ाई में फैलाकर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। छू कर देख लेते हैं ठंडा हुआ है कि नहीं। ठंडा हो गया है, तो चलिए गोली बनाते हैं। कोटिंग के लिए चीनी पाउडर ले लेंगे और आधा चम्मच घी ले लेंगे। घी को हाथ में लगा लेंगे और कंचे के साइज का गोली बनाकर चीनी पाउडर में रख लेंगे और इसी तरह से सभी को बना लेंगे। हमने सभी को गोली बनाकर चीनी पाउडर में रख लिया है, तो थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि चीनी पाउडर से अच्छे से कोट हो जाए और एक दूसरे से चिपके नहीं। तो आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर कर कई महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप भी बनाइए, खाइए और सर्दी खांसी जुकाम से राहत पाइए। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।